फैक्ट नंबर 1 दोस्तों, एक उल्लू का बच्चा पेट के बल सोता है। फैक्ट नंबर 2, एक माइक नाम का मुर्गा बिना सिर के 18 महीने तक जीवित रह सकता है। फैक्ट नंबर 3, आपको जानकर हैरानी होगी कि एक बत्तख अपने सिर को हिलाए बिना चल नहीं सकती। फैक्ट नंबर 4, एक साल में इंसान का दिल 4 करोड़ 20 लाख से ज़्यादा बार धड़कता है। फैक्ट नंबर 5 दोस्तों, वैज्ञानिक के अनुसार चिड़िया भी उड़ने वाले डायनासोर का ही एक रूप है।